देख रहे हैं हम लोग नहाने के लिए 170 किलोमीटर ट्रैवल करके आते हैं। Muy está calor. खांगसुरी वाटरफॉल। तो कल सुबह 5 बजे हम लोग जा रहे हैं खांगसुरी वाटरफॉल। हम लोग मतलब मैं और मेरे कुछ 4 दोस्त जो कि है। ये नमूना को आप लोग पहचानते ही होंगे, संतोष। हाय। ये दूसरा नमूना साइदुल। हाय। तीसरा हमारा नजरे। हाय। चौथा कालू। हाय। और ओह, इंट्रो करना तो भूल गया मैं। हेलो गाइस, माय नेम इज दीपक एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डी ब्लॉग्स। हमारा यहाँ से है टोटल 170 किलोमीटर जो कि गुवाहाटी से है, और खांगसुरी वाटरफॉल जो कि ये मेघालय में पड़ता है, और लग जाएगा लगभग 4 to 430 आवर्स। वैसे तो मैं मेघालय में काफी जगह पे जा चुका हूँ, जैसे कि दाउकी मैं गया था, दाउकी 2015 पे। चेरापूंजी, उमयूम लेक हो गया। मेघालय में काफी जगह है, मैं ऑलरेडी वहाँ पे जा चुका हूँ, पर मुझे फिर और एक बार जाना है और आप लोगों के लिए अच्छा ब्लॉग्स बनाना है। सबसे पहले मैंने डिसाइड किया कि मैं चल जाऊंगा खांगसुरी वाटरफॉल, जो कि ये मेरा फर्स्ट टाइम है, मैं कभी गया नहीं हूँ। और आज है 27 अप्रैल और अभी बज रहे रात के 11:33। तो मिलते हैं कल सुबह 5 बजे। क्या गंदा वाला नींद लग रहा था। अभी अभी चाय के साथ बिस्किट डुबा के पी के अभी पूरा नींद खुला है मेरा। अभी हम लोग क्रॉस कर लिया नोंगपो। हम लोग रुके थे इधर RN शर्मा होटल पे। हम लोग घर से निकले थे सुबह 5 बजे और अभी 6 बज चुका है। उससे पहले हम लोग ने मस्त गाड़ी को थोड़ा खाना खिलाया, मतलब पेट्रोल भराया। उसके बाद में हम लोग टॉली नाका क्रॉस करके अभी हम लोग नोंगपो पहुंच गए हैं। और मुझे इतना गंदा वाला नींद आ रहा था। मैं रात को सोया था करीबन 2 बजे और उठा 3:30 बजे, तो 1 से 1.5 घंटा मैं खाली सोया हूँ। तो अभी चलते हैं। अभी सीट बेल्ट हमेशा पहने। अभी तक 30-35 किलोमीटर कवर कर चुके हैं और 130 किलोमीटर बचा है। अभी तो जस्ट हम लोग ने चाय ब्रेक लिया था, अभी और ब्रेकफास्ट वाला ब्रेक लेना बाकी है। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। हमारे पंटर लोग सब उल्टी करने बैठ गए हैं। हम लोग को होता है ना बात, मेरे को होता है ना उल्टी, ऐसा हम देखने से होता है। चाय पूरा गाड़ी से मजिंदर, क्या हो गया? क्या होगा बे? वोमिटिंग करने वाला यही लौंडा है नाम मतलब खा रहा भी। ये देखो, वोमिटिंग करते करते वो खा लेना। वो वोमिटिंग जो किया था वो निकाल के खा लेना। कैसा लगा? फाल्टू मत करना डिबू। वोमिटिंग जो खाया था माँ को समझ मुंह में कर देगा। वोमिटिंग वाला खा लेना। कैसा लगेगा? हम लोग निकले थे घर से सुबह 5 बजे, एग्जैक्ट 5 बजे। अभी बजा है 8:04 और हम लोग कहाँ पे अभी पता नहीं। और इधर से 1 घंटा लगेगा ऑलमोस्ट, और 40 किलोमीटर बचा है। और रोड तो क्या मक्खन है भाई। और टर्निंग तो लाजवाब। और इन लोग इतना वोमिटिंग करते हैं कि क्या बोले। एक तो सो गया, ये खा रहा है इसलिए इसको वोमिटिंग करता था। वोमिटिंग खाएगा, इसलिए मैं कुछ नहीं खा रहा हूँ। मैं कुछ खाऊंगा तो मुझे भी आ जाएगा, इसलिए मैं कुछ नहीं खा रहा हूँ। मैं उधर जाके देखता हूँ, कुछ अच्छा मिला तो खाएंगे, नहीं तो जाके देखो, हमें कुछ नहीं है क्या। हाँ, पता नहीं है, एक्चुअली फर्स्ट टाइम है। तो गाइस अभी और 40 किलोमीटर बचा है पहुँचने। अभी और 40 किलोमीटर, मेरा कैमरा टूटेगा भाई। तो गाइस अभी और 40 किलोमीटर बचा है, हम लोग पहुंचने वाले हैं और 1 घंटा लगेगा। तो मिलते हैं वहाँ पहुँच के।
फाइनली वी आर एट खांगसुरी वाटरफॉल। वाटरफॉल। तो आप लोगों को पता है टोटल हम लोग निकले थे सुबह 5 बजे, अभी 9 बजे है। टोटल 4 घंटा लग गया खांगसुरी वाटरफॉल पहुंचने के लिए। और इधर में इतना ठंड है, हम लोग का गुवाहाटी पे है लगभग अभी 35 डिग्री सेल्सियस, पर इधर में चल रहा है अभी 15 डिग्री सेल्सियस। थोड़ा ठंडा भी है। आसाम से हम लोग मेघालय में नहाने के लिए आए हैं। हाँ, तो अपन लोग नहाने के लिए तो आए हैं ना, नहाने के लिए आए हैं। देख रहे हैं हम लोग नहाने के लिए 170 किलोमीटर ट्रैवल करके आते हैं। पैसे वाले लोग हैं हम लोग यार। और जैसे कि नोंगपो में हम लोग ने चाय पिया था, तो नोंगपो में चाय पीने के बाद मेरा प्लान था कि आगे जाके कुछ खाएंगे, पर कहीं रुका ही नहीं। हम लोग डायरेक्ट उधर से लेके बीच में एक ब्रेक लिया 2 मिनट का, और उसके बाद डायरेक्ट अभी आ गए इधर पे। अभी मुझे भूख भी लग रहा है, पता नहीं कैसे स्विमिंग करेंगे अभी पानी में। हम लोग अगर स्विमिंग करेंगे तो ऑब्वियसली भूख तो लगने वाला है। तो लेट्स सी व्हाट हैपेंस। सो गाइस अभी हम लोग आ गए नीचे खांगसुरी वाटरफॉल का नीचे में, और हम लोग ने टिकट भी ले लिया। टिकट दिखाओ बच्चे लोग। ये रहा। हाँ, तो फॉर एडल्ट द प्राइस ऑफ द टिकट इज फॉर एडल्ट 40 रुपीज़ एंड बच्चे के लिए 20 रुपीज़। और जो कैमरा वैमरा आप लाएंगे उसका कोई चार्जेस नहीं है, ये फ्री है। तो और क्या, अब इंजॉय करते हैं खांगसुरी वाटरफॉल। मिलते हैं थोड़ी देर में। यो मैन, क्या प्लेस है मैन, यू मस्ट विजिट। आप लोगों को तो इधर आना ही है। तो अभी हम लोग ऊपर थे, अभी हम लोग नीचे जाएंगे और लाइफ जैकेट लेके स्विमिंग करेंगे। सो गाइस यू कैन सी द वाटरफॉल बिहाइंड मी। Let me take some cinematic shots for you and meet you soon. Moyo está calor. So guys, if you want to swim, you have to buy this jacket for 30 rupees. जब हम लोग इधर पहुंच रहे थे तो बहुत ठंडा लग रहा था, वैसे नीचे आ गया पूरा ठंडा सब गायब हो गया, पूरा गर्मी लग रहा है। So let me change the dress. Guys, मैं स्विमिंग करने के लिए डी ब्लॉक्स का टी-शर्ट पहन रहा हूँ। तो अभी शूज खोलते हैं और रेडी हो जाते हैं। तो गाइस मैंने लाइफ जैकेट पहन लिया, अभी मैं पानी के ऊपर उधर जाने वाला हूँ। काश मैं आपको स्विमिंग किया वाला दिखा सकता, क्योंकि मेरे पास गोप्रो नहीं है। अगर गोप्रो होता तो मैं दिखा देता। तो मैं जा रहा हूँ अभी पानी पे, मिलते हैं थोड़ी देर में। For a second, now let me explain. See, I'm not trying to take you down, I'm trying to take away pain. Try my best to refrain from being the same as all these other low lifes that probably don't remember your name. And all your exes sitting left, I'm trying to home run, trying to make you happy, make a difference in the long run. So trust me when I say I'm swollen shut. I'm spilling out my heart because you opened up, and now I'm going dumb when we touch. Yeah, I'm not saying that we're picture perfect, but I'm saying that we fit proportion. I'm showing you that we're more than love because of lust, not hidden behind the curtain. I'm telling all the facts, don't ask me because I'm certain. मेरा तो हो गया गाइस, स्विमिंग करके मजा आ गया। काश मेरे पास गोप्रो होता तो आप लोगों को पूरा अच्छा शॉट दिखाता। ड्रेस चेंज करता, उसके बाद मिलते हैं। बहुत ठंडा लग रहा है और अपन हो गए रेडी। काश मेरे पास गोप्रो होता तो आप लोगों को पूरा अंडर वाटर शॉट दे देता, पर कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम आएंगे तो जरूर लूंगा। और गाइस अभी बज चुका है 11। देख रहे हैं सुबह आने का फायदा क्या है। अभी सब लोग अभी 11 बज गया, अभी आ रहे हैं। हम लोग सुबह जल्दी 9 बजे आके, और इधर में 2 घंटा में हम लोग रेडी हो गया। अभी हम लोग निकल रहे हैं वापस, अभी हम लोग जा रहे हैं। और हम लोग ने कुछ खाया नहीं था, तो इसलिए हम लोग के पास एनर्जी नहीं था, इसलिए हम लोग ने ज़्यादा स्विम किया नहीं। अभी देखते हैं, अभी मिलते हैं थोड़ी देर में। और मेरा कैमरा का बैटरी भी ब्लिंक कर रहा है, तो देखता हूँ मोबाइल से अब व्लॉगिंग करना पड़ेगा लग रहा है मुझे। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो गाइस अभी हम लोग इधर ही रुके हुए हैं, हम लोग को बहुत भूख लगा है। हम खांगसुरी वाटरफॉल का एक होटल है इधर में, तो इधर रुके हुए हैं। हम लोग ने सुबह से कुछ नहीं खाया, जैसे कि आप लोगों को तो पता है, हम लोग ने चाय पिया था। तो अभी इधर में हम लोग ने कुछ मंगाया है, अभी कुछ बहुत भूख लगा है सबको। अभी हम कुछ खाएंगे। मैंने मंगाया चिकन फ्राइड राइस,
ये कुछ नहीं खा रहा क्योंकि इसको वोमिटिंग होगा। तू क्या मंगा रहा है? चिकन फ्राइड राइस। चिकन फ्राइड राइस। तू क्या? चिकन चाउमीन। तो अभी पहले कुछ खा लेते हैं, उसके बाद में मिलते हैं फिर से। आप लोगों को खांगसुरी वाटरफॉल का कुछ टिप्स दूंगा जो आप लोग अगर आएंगे तो काम आएगा। मिलते हैं थोड़ी देर में। तो गाइस अभी कौन सा जगह पहुंचे हम लोग को पता नहीं, हम लोग इधर में रुके हुए हैं अभी। See a smile on your face. You always say I'm तो गाइस अभी कुछ फोटो सेशन करेंगे हम लोग इधर पे और देखते हैं अभी क्या होता है। अभी मौसम भी लग रहा है कि अब बारिश देने वाला है, तगड़ा बारिश देने वाला है। तो अभी जैसे कि मैंने बोला था मैं कुछ टिप्स देने वाला हूँ, तो वो टिप्स मैं दूंगा। अब इधर दूंगा कि घर में दूंगा पता नहीं, पर इधर में अभी बारिश दे रहा है तो अभी मैं गाड़ी के अंदर घुस रहा हूँ, बारिश दे रहा है अभी। I'm seeing comes to life and I don't see fake. I only see the real in you, probably why I fell in. I'm writing all these letters, you would think that I'm a felon. I'm going crazy, always buying what you're selling. And yeah, I know I'm stubborn, I hear nothing like I'm Helen. But once I make it, you'll have everything you want. I'll put you at the top. तो गाइस अभी अपन लोग पहुंच गए हैं बड़ा पानी The queen of buddies pawns and carry out the story when you're gone. और हम इधर बैठ के ले रहे हैं मस्त टाइम लैप्स। और हमारे जो जितने भी मित्र हैं वो सब गए हैं नीचे। ये आप देख रहे होंगे हमारे चारों मित्रों जाके नीचे मस्त जाके फ़ोटो सेशन कर रहे हैं। और हमें कोई फ़ोटो सेशन में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो इसलिए हम इधर में बैठ के मस्त टाइम लैप्स ले रहे हैं। और मेरा जो कैमरा है उसका बैटरी भी लो हो चुका है, तो सीधा पहुँचते घर और मिलते हैं घर पे जाके। तो अभी मैं दूंगा आप लोगों को कुछ टिप्स, तो चलिए शुरू करते हैं। तो टिप नंबर 1, आप लोग जैसे कि अगर जा रहे हैं खांगसुरी वाटरफॉल तो मेक श्योर कि आप लोग सुबह निकलें। अगर सुबह निकलेंगे तो आप लोगों का फायदा क्या होने वाला है कि नंबर 1 सुबह 5 बजे निकलेंगे तो आप लोग 9 बजे तक उधर पहुंच जाएंगे। आप फिर उसी दिन दाउकी को भी कवर कर सकते हैं, क्योंकि खांगसुरी वाटरफॉल से दाउकी कुछ लगभग 28 to 30 किलोमीटर है, तो आप उधर से दाउकी भी कवर कर सकते हैं। टिप नंबर 2, अगर किसी को ट्रैवल करने से मोशन सिकनेस होता है तो वो पूरा डेथ होने वाला है, क्योंकि जो टर्निंग्स है उधर में आपने देख लिया होगा वीडियो में कैसा टर्निंग्स है। तो टर्निंग एक से बढ़कर एक टर्निंग है। हमारे कुछ बंदों ने तो ऑलरेडी कर ही दिया, वहाँ पे वोमिटिंग मचा दिया। और टिप नंबर 3, प्लीज राइड सेफ, बिकॉज वहाँ पे क्या होता है कि टर्निंग तो वैसे भी है ही, एक से बढ़कर एक टर्निंग तो है ही। और दूसरा चीज क्या है कि एक्सीडेंट केसेस ज्यादा होता है, तो उसके लिए आराम से राइड करिए, भले 1-2 घंटा एक्स्ट्रा लग जाए कोई नहीं, आप लोगों को तो पता ही है जान सबसे प्यारा है, तो प्लीज राइड सेफ। सो टिप नंबर 5 आई गेस। तो टिप नंबर 5 ये है कि आप लोग अगर वाटरफॉल में जाएंगे तो आप लोग डर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जितने भी लड़के लोग जाते हैं तो उन लोगों का जितना भी जो मेकअप होता है वो सब उतर जाता है। तो स्विम करते उन लोगों का मेकअप उतर जा सकता है, तो आप उन लोगों का डरावना शक्ल देख से आप डर सकते हैं। जोक सपाट, आई नो बहुत ही गंदा जोक था तो मैं मजाक कर रहा था, बट इट इज़ बेस्ड ऑन अ रियल स्टोरी। तो हमारा एक बंदा था, तो वो बहुत ही मतलब कितने कैसा कर रहा था, तो उसका मतलब बाद में ऐसे वो लड़की स्विम करके जब निकली तो रियल फेस देखा तो वो डर गया। तो इसके लिए मैं ये बता रहा हूँ आप लोगों को, तो बी प्रिपेयर। और हाँ गाइस, आप लोगों ने पूरा ब्लॉग में देखा होगा ये सब जो एरिया में जो ब्लैक ब्लैक है, ये सब एरिया में जो ब्लैक जो दिख रहा था वो कुछ इसके लिए था, कैमरा हुड के लिए। ये मतलब प्रॉपरली फिट नहीं हुआ था, तो इसके लिए मतलब वो ब्लैक वो स्पोर्ट्स आ गया था। So yes, that's it, and very soon I will be going somewhere for the trip. So till now the confirmation has not came, तो इसके लिए मैं अभी बता नहीं रहा हूँ। अगर मुझे कंफर्म होगा तो मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग। इफ यू लाइक माई कंटेंट देन प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल। तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो बाय बाय, मिलते हैं अगले व्लॉग में। तुम लोग ये बता, नमक वाला चाय खा के कैसा लगा? कुछ नहीं हुआ, जैसे कि लग रहा है ना, मुंह खुल गया, देख ले। ओए तुम लोग देख क्या बोलेगा बाद में, मेरे को मत बोल के इधर में काट देना बोलते बात बोल दिया। मेरे बेड में सुला बारी कोमर में दर्द दिया, तूने दिया उठा के पिया क्या क्या किया, तूने दिया उठा के पिया क्या क्या किया, रात दिया उठा के पिया क्या क्या। जा जा जा, डर रहा है लड़का, डर रहा है। वो नहीं रह सकता है।